आज 18 ग्यारह 2020 को एन ने बेंगलोर शहर में 43 मकाम पर तलाशी ली जिसमें सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया जो पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया पी का सियासी विंग है के चार दफातर भी शामिल हैं यह ग्यारह आठ दो को बंगलौर में डी जे और के जे पुलिस स्टेशनों पर फसाद और पर तशद हमलों के सिलसिले में था मुकदमात एफ आई आर नंबर एक सौ पचानवे बटा दो हजार बीस डी जे हाली पी एस मोरखा बारह आठ दो हज़ार बीस और एफ आई आर नंबर दो सौ उनतीस बटा दो हज़ार बीस ये एस के जी हाली मोरखा बारह आठ दो हज़ार बीस को बातल बाल तरतीब आर सी थर्टी फोर बाई ट्वेंटी ट्वेंटी बाई एन आई ए डी बाई डी एल आई और आर सी थर्टी फाइव बाई ट्वेंटी ट्वेंटी बाई एन आई ए बाई डी एल आई के तौर पर दोबारा रजिस्टर हुए मुकदमात बड़े पैमाने पर हलाकत खेज हथियारों से लैस होने जिनसे पुलिस अहलकार जख्मी हुए थे डीजे हाली और केजे हाली पुलिस स्टेशनों के इमारतों और सरकारी और निजी गाड़ियों समेत सरकारी व निजी इमलाक को तबाह करने वालों से मुतालिक हैं इस फसाद के नतीजे में आसपास के इलाकों में खौफ व हरास फैल गया और इसका मकसद माशरे में दहशत फैलाना था अब तक डी जे हाली पी एस केस में एक सौ चौबीस मुलजमान को गिरफ्तार किया गया है और के हाली पी एस केस में बाल तरतीब एक सौ उनहत्तर मुलजमान को गिरफ्तार किया गया है तलाश के दौरान एस डी पी आई पी एफ आई से मुताबिक गुस्ताखाना मवाद के साथ साथ तलवार छुरे लोहे के सलाखों वगैरह जैसे हमलों के लिए कुछ आलत भी कब्जे में लिए गए हैं दोनों मामलों में मजीद तफ्तीश जारी है